तो हे गाइस, गेम में आ चुका है दिवाली इवेंट और हर बार की तरह मैं चिंटू को लेके आ चुका हूँ दिवाली इवेंट का सैर कराने। और इस बार हमारे साथ आया है चिंटू का काल शेख मोहम्मद अब्दुल भाई। अरे यार ऑडी भाई, ये बहन का अब्दुल को क्यों बुलाते हो? हाँ, कोई बड़ा सेलिब्रिटी है जो इसको अस्सलाम वालेकुम अब्दुल भाई, हैप्पी दिवाली मुबारक। आई लव यू टू। बस ये बॉम्ब रख दीजिए, मेरी फटती है। अरे चिंटू वो सब छोड़। अरे रॉडी भाई, मैंने सुना है इस बार दिवाली में पीक चेंज हो गया है। चलो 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 देखते हैं। अरे नहीं, बाद में जाएंगे, पहले लूट कर लो अच्छे से। अरे नहीं, पहले वहाँ जाएंगे। मैंने जो बोला वही होगा। हाँ, 5 साल बाद भी तो जा ही सकते हैं ना। क्या दिक्कत है? ये हुई ना बात। वैसे चिंटू तू ये बता, तू अब्दुल भाई से इतना डरता क्यों है? रॉडी भाई, मेरे को बहुत गुस्सा आता है इस अब्दुल पे। जब देखो हाथ में बॉम्ब ले लेता है और ऐसा लगता है मुझे यही मार देगा। इस बार अगर वो मेरे सामने भी आया ना, सीधा उसकी औकात बताऊंगा। एक थप्पड़। क्या हुआ चिंटू मेरे भाई? ये आसमान दिखा रहा था रॉडी भाई आपको मैं 15 मिनट से। देखो वाव, कितने खूबसूरत तारे नजर आ रहे हैं। अबे रात